रवाना। ये वाला टायर देखो यार, ये पंचर हो गया क्या? ना हल्की है उसमें रवाना। अंदर से भी होगा ना रास्ता इधर इसका। रवाना विलेज। इधर से फिर वहाँ चल जाएंगे अपने गाँव। अच्छा अच्छा। हम ज्यादा वो करने लगे ना तो नजर लग जाती है यार इनका तो हिसाब और नजर इतनी बुरी चीज है कि नजर बस से बचाए अल्लाह ताला, ये भी दुआ मांगनी। जादू टोना हो सकता है। नजर बस से बचाए अल्लाह ताला, ये दुआ भी मांगो। ये नहीं कि हमें मुश्किल में ही सदका करना है, हमें रोज सुबह उठते ही अल्लाह पाक से को अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, हमें नजर बद से बचाए। नजर बस से बचाए। ये भी कहना चाहिए। हाँ सही करेंगे। ये नहीं कि तुम ये डालने चाहिए कि अल्लाह पाक हमें नजर बद से बचाए और अपने हिफ्ज़ अमान में रखे। मैं तो चाय जान के लिए अल्हम्दुलिल्लाह मतलब बताना नहीं चाहिए कि हम उनके लिए रोज सदका वो कर रहे थे जब उनकी तबीयत मतलब ऐसे नहीं कि सुन रहे थे तब ये वो जाना ही था, जितने भी इंजेक्शन लगा दिए थे सारे बाल लगे। ऑक्सीजन भी सही मिल गई थी, वरना यहाँ टाइम पे इंजेक्शन लगे यहाँ से उनको आपको पता लोग यहाँ से आते दूर लगवाए ना यहाँ पे। चाय जान ने यहाँ से दूध लगवाया था। ये आगे ये आगे स्कूल है। स्कूल कौन सा? वो तो ओहो